अगर आप किसी भी फल या सब्जी के ऊपर इस टाइप के बॉक्स पहनाते हो तो कुछ दिन बाद सब्जी बिल्कुल बॉक्स की तरह हो जाएगी। लेकिन इस आदमी को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो ये भी उसी टाइप के कई सारे बॉक्स ऑर्डर कर देता है और कुछ दिन बाद इसको ऑर्डर रिसीव हो जाता है, तो ये इसको अच्छे से अनबॉक्स कर लेता है और इसके अंदर से सभी बॉक्स बाहर निकाल लेता है। इसके बाद इनको अपने सेब के बगीचे में ले आता है और इस बॉक्स को इस सेब के ऊपर पहना देता है और इसको चारों तरफ से कवर कर देता है और इसको कुछ दिनों के लिए ऐसे ही छोड़ देता है। लेकिन क्या ये सेब बॉक्स के जैसा होगा या फिर नहीं, लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ आपके प्यारे से घर का पानी और दूसरी तरफ दुकान का बोतल वाला पानी, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह घर के पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अंत में आप लोग देख सकते हो ये सेब तो बिल्कुल इस हार्ट बॉक्स की तरह